पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है। आपके अपने सपनों का आशियाना। राबड़ी आवास में उस रात क्या हुआ? रोहिणी बोली, संजय हार का जिम्मेदार है। उधर से आवाज आई, गंदी औरत मुंह बंद रख। जी हाँ, नमस्कार, आप देख रहे हैं सिटी पोस्ट लाइव। मैं हूं सृष्टि राज। टेलीविजन स्क्रीन पर बिहार चुनाव की मतगणना के रुझान लगातार सामने दिख रहे थे। नतीजों में राजद एक के बाद एक सीटें हार रही थी। इस करारी हार से पूरा परिवार स्तब्ध था। हार किसकी वजह से हुई थी, इस सबसे दिल में सवाल उठ रहा था, पर जुबान किसी की नहीं खुल रही थी। तभी गुस्से में रोहिणी बोलती है, हार की वजह साफ है, गलत फैसला हुआ है और इसके पीछे जिम्मेदार कौन है सब जानते हैं। इतना सुनते ही कमरे के माहौल गर्मा गया और कुछ आवाजें आई। विस्तार में जानने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं चीफ एडिटर श्रीकांत प्रत्युष। सर 14 नवंबर की शाम राबड़ी आवास में क्या हुआ था? देखिए, आपको पता ही है कि 14 नवंबर को वोटों की गिनती हो रही थी और राबड़ी परिवार के तमाम लोगों की नज़र टेलीविजन स्क्रीन पर टिकी हुई थी। पार्टी और परिवार की बागडोर तेजस्वी के हाथ में होने के कारण जो हार हुई उसके लिए उन्हीं को जिम्मेवार लोग मान रहे थे, लेकिन किसी की हिम्मत नहीं हो रही थी कि यह बात बोल सके। सब चुपचाप बैठे हुए थे, लेकिन रोहिणी से रहा नहीं गया और वो इस हार का ठिकरा संजय यादव पर फोड़ने लगी। रोहिणी बोली, ये सब संजय की वजह से हुआ है। कमरे में एक तरफ लालू, मीसा, राबड़ी बैठे हुए थे जो सब कुछ चुपचाप देख रहे थे, सुन रहे थे। दूसरी तरफ तेजस्वी, संजय और रमीज थे। अचानक दूसरी तरफ से झुंझलाहट में चिल्लाते हुए आवाज़ आई, गंदी औरत, तुम अपना मुंह बंद रखो, तुमने अपनी गंदी किडनी बेची है, हमसे करोड़ों रुपए लिए हैं और अपने मनपसंद लोगों को टिकट दिलवाया। अच्छा होगा कि तुम यहाँ से चली जाओ। और यह सुनते ही रोहिणी अवाक रह गई। कुछ देर तक अपने छोटे भाई को निहारती रही। उसके मन में सवाल उठ रहा था कि जिसे गोद में खिलाया है उसका ये व्यवहार है मेरे साथ। तो रोहिणी की आवाज़ से आपको नहीं लग रहा है, उसकी रुलाई देखकर नहीं लग रहा है कि कितना अपमानित महसूस किया उसने? सर, तो उसके बाद क्या हुआ? देखिए, तेजस्वी की तरफ से आवाज़ आई, मुंह क्या देख रही हो, तुम्हारी वजह से हम हारे हैं और यहाँ से अभी के अभी निकलो, तुम्हारा इस घर और परिवार में कोई रिश्ता नहीं है। रोहिणी बोलना तो बहुत कुछ चाह रही थी, लेकिन जबान साथ नहीं दे रही थी और आंखों से सिर्फ आंसू बह रहे थे। और उसके आंखों के सामने वो तस्वीरें झलक रही थी जब वो खुशी खुशी अपने पिता को किडनी देने के लिए ऑपरेशन थिएटर में जा रही थी। रोहिणी कुछ देर तक स्तब्ध रही, अपने पूरे परिवार को इधर उधर देखा, माता पिता को निहारा। हाँ, लालू, राबड़ी और मीसा सभी की आंखों में आंसू थे, लेकिन सबने चुप्पी साध रखी थी। तो एक बेटी कितनी लाचार हो जाती है। पर इतना बड़ा त्याग किया रोहिणी जी ने, किया ना भाई। अब तो लालू जी के तो 7 बेटियां हैं, 2 बेटे हैं। कौन आया किडनी देने के लिए आगे? रोहिणी जी आई। तो मुझे लगता है कि रोहिणी आचार्य का अपमान लालू परिवार में तो कभी नहीं होना चाहिए था। है, ऐसे तो किसी बेटी का अपमान नहीं होना चाहिए, लेकिन रोहिणी आचार्य का सबसे ज़्यादा अधिकार लालू और राबड़ी जी के सब कुछ पर है। मतलब राबड़ी और लालू जी पर सबसे पहला अधिकार रोहिणी का बनता है, क्योंकि पिता के काम कौन आया? बेटी रोहिणी। और अगर उसको इस तरह से फटकार लगाई जाएगी, उसको इस तरह से अपमानित किया जाएगा, तो रिएक्ट करेगी। जी सर। तो महिला 15 नवंबर को उन्होंने सोशल मीडिया पर पोस्ट कर बवाल भी मचा दिया। वो भावुक नहीं होती तो अपनी किडनी दे देती। शादीशुदा है ना भाई, उसके अपने 3 बच्चे हैं, उसका अपना परिवार है, तो उसके घर वाले थोड़े खुश होंगे? सास ससुर पति कोई खुश होगा क्या? क्योंकि अपने 3 बच्चों की माँ है और अपनी किडनी देने जा रही है अपने पिता को, तो विरोध तो घर में भी हुआ होगा, फिर भी उसने दिया। तो कितना भावनात्मक है वो, भावना है ना भाई, भावनात्मक है। और उसकी भावना को ऐसे चोट कोई पहुंचाएगा कि खराब किडनी दे दिया, करोड़ रुपए ले लिया, घर से निकल जाओ, कोई रिश्ता नहीं तुमसे, तुम्हारे चलते हमारे हैं, तो कैसा लगेगा? तो 15 नवंबर की दोपहर 2:30 बजे 2:52 पर रोहिणी ने सोशल मीडिया पर पोस्ट किया और बताया, मैं राजनीति छोड़ रही हूँ और अपने परिवार से नाता तोड़ रही हूँ। संजय यादव और रमीज ने मुझसे यही करने को कहा था और मैं सारा दोष अपने ऊपर ले रही हूँ। रोहिणी की पोस्ट के बाद ही राबड़ी आवास में अब तो हलचल तेज हो गई भाई। किसी को उम्मीद नहीं थी कि घर की बात बाहर जाएगी।
लेकिन बेटी इतनी आहत थी, इतनी मर्माहत थी कि उसने फेसबुक पर लिख दिया। चारों तरफ चिल्लाने चिल्लाने की आवाज़ गूंजने लगी लालू राबड़ी आवास में। कुछ घंटे तक, कुछ देर तक यही सब कुछ चलता रहा और शनिवार रात में रोहिणी अपना बैग उठाकर एयरपोर्ट निकल गई। पटना एयरपोर्ट पर पत्रकारों से बातचीत किया और रोहिणी ने कहा कि मेरा कोई परिवार नहीं है, ठीक है, उन्होंने ही मुझे परिवार से निकाला है। सारी दुनिया सवाल कर रही है कि पार्टी का ऐसा हाल क्यों हुआ, लेकिन उन्हें जिम्मेदारी नहीं लेनी है। तो भाई ये सवाल तो कोई भी पूछ सकता है, हार हुई है, आप पार्टी के नेता हैं और संजय यादव के हाथ में पार्टी की कमान है तो सब जानते हैं, और उनको लेकर पार्टी के सारे नेता असहज हैं, सारे नेता दुखी हैं, परेशान हैं। तो उस संजय की भूमिका के बारे में क्यों नहीं पूछा जाएगा कि भाई पार्टी इतना खराब परफॉर्म किया, ठीक है, आप कह रहे थे कि हम फैसले लेंगे, घर परिवार के किसी को राजनीति में नहीं लाएंगे, ये फैसला तो पहले दिन से लेना था ना। मीसा भारती जी को क्यों लड़ाया लोकसभा चुनाव, रोहिणी जी को छपरा से क्यों लड़ाया जब राजनीति में परिवार को नहीं लाना था? तो पहले तो आप चुनाव लड़ा दिए, दो बहनों को, एक जीत भी गई, एक हार गई महज 12,000 वोटों से, और उसके लिए भी वो जिम्मेवार मानती है संजय यादव और उनके कुनबे को। हाँ, रोहिणी आचार्य का मानना है कि उनको जानबूझकर चुनाव हराया गया क्योंकि वो तेज तरार हैं और वो राजनीतिक हैसियत वाली है, उनको समझ में आता है राजनीति। क्योंकि मुझे लगता है कि विपक्ष का जवाब जितनी तत्परता के साथ वो देती है सोशल मीडिया के जरिए, कोई नहीं देता। तेजस्वी भी पिछड़े रहते हैं, रोहिणी सिंगापुर में बैठे ही रहे तब वो ट्वीट कर देती है, तब भी फेसबुक पर नीतीश कुमार की बात लगा देती है, जीतन राम मांझी की क्लास ले लेती है। तो रोहिणी आचार्य की लोकप्रियता तो बहुत तेजी से बढ़ रही थी ना, तो ये अच्छा नहीं लग रहा था संजय यादव को, और संजय यादव ने ऐसा किया। देखिए, करीबी संजय, जो रोहिणी ने तेजस्वी यादव के करीबी संजय यादव और रमीज पर बदतमीजी का आरोप भी लगाया। रोहिणी ने कहा कि सवाल अब तेजस्वी से पूछिए, सवाल पूछोगे तो गाली दी जाएगी, चप्पल से मारा जाएगा। ऐसा कहा? हाँ, रोहिणी ने एयरपोर्ट पत्रकारों से कहा। तो उनके घर में ऐसा हो रहा है तभी तो कहा। और पटना से दिल्ली पहुंचते ही रोहिणी एक के बाद एक सोशल मीडिया पोस्ट पर अपनी भड़ास निकालने लगी। रोहिणी आचार्य ने रविवार की सुबह 11:20 पर फिर पोस्ट लिखा, कल एक बेटी, एक बहन, एक शादीशुदा महिला, एक माँ को जलील किया गया, गंदी गालियाँ दी गई, मारने के लिए चप्पल उठाई गई। रोहिणी ने आगे लिखा, मैंने अपने आत्मसम्मान से समझौता नहीं किया, सच का समर्पण नहीं किया, सिर्फ और सिर्फ इस वजह से मुझे बेइज्जती झेलनी पड़ी। रोहिणी ने मायका छुड़वाने और अनाथ बनाने का आरोप लगाते हुए लिखा, कल एक बेटी मजबूरी में अपने रोते हुए माँ बाप बहनों को छोड़कर आई, मुझसे मेरा मायका छुड़वाया गया, मुझे अनाथ बना दिया गया, आप सब मेरे रास्ते कभी न चले, किसी घर में रोहिणी जैसी बेटी बहन पैदा न हो। आप उनके ट्वीट को देख करके उनके दुख और पीड़ा का अंदाज लगा सकते हैं। एक बेटी अपने परिवार के खिलाफ ऐसे बोलेगी, अपने माँ बाप, अपने भाई के खिलाफ, कितनी मर्माहत होगी, क्यों नहीं बोलेगी? बेटी का अपमान होगा तो मैंने बेटियां ही हैं, किडनी भी बेटी दे, ठीक है ना, चप्पल भी बेटी खाए, चप्पल भी बेटी खाए, गाली भी बेटी खाए और चुप रहे, ये ठीक नहीं है। मुझे लगता है यहाँ तेजस्वी जी की फेल्यूर है। भाई वो पार्टी के नेता है, पार्टी और परिवार में सामंजस्य बनाए रखना उनकी जिम्मेवारी है, न कि रोहिणी की। पार्टी के नेता तेजस्वी जी हैं, और तेजस्वी जी पार्टी के नेता है तो संजय यादव कौन होते हैं पार्टी चलाने वाले? संजय यादव को लेकर जो पार्टी और परिवार में नाराजगी है उसको दूर करना तेजस्वी जी का काम था, तो वो चुके हैं, न कि रोहिणी ने गलती की है। सर, तो रोहिणी ने तीसरा पोस्ट भी किया। हाँ, रविवार को रोहिणी ने लिखा कि कल मुझे गालियों के साथ बोला गया कि मैं गंदी हूँ, मैंने अपने पिता को अपनी गंदी किडनी लगवा दी, करोड़ों रुपए लिए, टिकट लिया, तब लगवाई गंदी किडनी। अब बताइए, मतलब वो कहना चाह रहे हैं कि उन्होंने बेची है। हाँ, तो रोहिणी ने तेजस्वी और संजय यादव पर तंज कसते हुए लिखा, सभी बेटी बहन जो शादीशुदा हैं उनको मैं बोलूँगी कि जब आपके मायके में कोई बेटा भाई हो तो भूलकर भी अपने भगवान रूपी पिता को नहीं बचाएं, अपने भाई उस घर के बेटे को ही बोलें कि वो अपनी या अपने किसी हरियाणवी दोस्त की किडनी लगवा दे। रोहिणी ने सभी बहन बेटियां अपना घर परिवार देखें, अपने माता पिता की परवाह किए बिना अपने बच्चे, अपना काम, अपना ससुराल देखें, सिर्फ अपने बारे में सोचे। अब बताइए,
मुझसे ये तो बड़ा गुनाह हो गया कि मैंने अपने परिवार, अपने 3 बच्चों को नहीं देखा। रोहिणी आगे लिखती हैं, किडनी देते वक्त ना अपने पति ना अपने ससुराल से अनुमति ली, अपने भगवान अपने पिता को बचाने के लिए वो कर दिया, जिसे आज गंदा बता दिया गया। आप सब मेरे जैसी गलती कभी ना करें, किसी घर रोहिणी जैसी बेटी ना हो। रोहिणी आचार्य के राबड़ी आवास छोड़ने के बाद रविवार को 3 और बहनें रागिनी, राजलक्ष्मी और चंदा यादव घर छोड़कर चली गईं। ये तीनों बहनें अपने परिवार और बच्चों के साथ चली गई हैं। अब राबड़ी आवास खाली हो गया है, घर में सिर्फ लालू जी, राबड़ी जी और तेजस्वी जी रह गए हैं। और पता नहीं उनके दोस्त कहाँ हैं अभी, ये नहीं जानता हूँ मैं। लेकिन अब मुझे लगता है कि ये बहुत दुखद घटना है। और लोग, जो भी लोग कह रहे हैं कि भाई बेटी का काम ससुराल में रहना है, मायके में नहीं, तो ये तो दकियानूसी विचार है। आज की तारीख में हम कौन होते हैं तय करने वाले कि बेटी कहाँ रहेगी, ससुराल में रहेगी कि मायके में रहेगी। अब सोनिया गांधी, इंदिरा गांधी के बारे में आप क्या कहेंगे? तो इंदिरा गांधी को कहाँ रहना चाहिए था? फिरोज के यहाँ। लेकिन इंदिरा गांधी क्या फिरोज रहते थे? फिरोज गांधी। तो जो बेटियां बहुत आगे बढ़ गई हैं, जिनमें सामर्थ्य है, और उनके बारे में आप हम तय करेंगे कि वो कहाँ रहेंगी, कितने दिन रहेंगी, कितने समय तक रहेंगी, कोई तय नहीं कर सकता। तो बेटियों की आज़ादी पर एक बड़ा हमला है मुझे लगता है, और रोहिणी की गलती बिल्कुल नहीं है, और उनके स्वाभिमान पे भी। बिल्कुल। और ये रोहिणी की बात नहीं है, ये पूरे भारत की बेटियों के साथ होने वाले व्यवहार का प्रतीक है ना भाई, कि आज भी हमारा समाज बेटियों को लेकर क्या राय रखता है। माने सारी बंदिशें बेटियां झेले, सारे कष्ट और अपमान बेटियां झेले, लेकिन मुंह न खोले। हाँ, अवसर मिले तो बेटा का हक, और चुनौती आए तो बेटी को आगे कर दीजिए। मतलब किडनी चाहिए तो बेटी देगी, और विरासत चाहिए तो बेटा को मिलेगा। ये उचित नहीं है। तो रोहिणी आचार्य, दरअसल देखिए, ये झगड़ा आज की नहीं है, चुनाव के पहले से झगड़ा चल रहा था। जब राहुल गांधी यात्रा पर थे, छपरा से होकर गुजरने वाले थे, तो रोहिणी उसमें शामिल होना चाहती थी, उनका क्षेत्र था, स्वाभाविक है, लेकिन उनको रोक दिया गया। फिर लालू जी से वो लड़ी कि मेरा क्षेत्र है, मेरे क्षेत्र से राहुल गांधी यात्रा कर रहे हैं, तो मैं क्यों नहीं शामिल हो सकती। फिर लालू जी के हस्तक्षेप के बाद वो शामिल हुई यात्रा में। तो रोहिणी को बार बार रोकने की कोशिश की गई ना भाई, कि रोहिणी नेता न बन जाए, तो रोहिणी आगे न बढ़ जाए। तो जहाँ ये डर हो जाएगा भाई बहन के बीच, तो ये दूरी स्वाभाविक है। लेकिन रोहिणी ने चुनाव को ध्यान में रखते हुए पहले कुछ नहीं कहा, चुनाव तक सब कुछ बर्दाश्त करती रही, और विपक्ष के खिलाफ मोर्चा खोले रही। वो तो कहती रही, तेजस्वी की तारीफ कितना करती रही। देखिए, जो नीतीश कुमार 15 साल 20 साल में नहीं कर पाए, मेरे भाई ने तो 17 महीने में 5 लाख लोगों को नौकरी दे दी। तो तेजस्वी के पक्ष को मजबूती से वो रखती रही बहन, दुखी होने के बावजूद, विरोध होने के बावजूद वो सार्वजनिक रूप से तेजस्वी की तारीफ ही करती नजर आई, पार्टी के साथ खड़ी रही। और वो तो कह भी रही है कि हमको बुलाया गया था फोन करके चुनाव में, वो चुनाव के पहले ही चली गई थी, आपको पता है, सिंगापुर नाराज होकर कि मुझे राजनीति नहीं करनी है, मुझे कोई मतलब नहीं किसी से, वापस चली गई थी रैली के बाद। और फिर उनको बुलाया गया था, तब आई थी। तो ऐसे में उनके माता पिता के घर रहने को लेकर सवाल उठाया जाएगा, और बुलाने के बाद बेइज्जत किया जाएगा, बुलाने के बाद अपमानित किया जाएगा, केवल इसलिए कि उसने कह दिया कि हार के लिए फलां, अब आपकी गलती आपको दिखा दी। भाई, तो हार के लिए कौन जिम्मेदार होगा? आप लीड कर रहे हैं पार्टी को, तो पार्टी की हार और जीत दोनों की जिम्मेवारी, तो श्रेय तो आप ही को लेना पड़ेगा ना। तो हार हुई है तो घर के लोग, पार्टी के लोग सवाल उठाएंगे, और उसको सुनना पड़ेगा, उसका जवाब देना पड़ेगा। अब संजय यादव से सवाल कर लिया, लालू यादव की बेटी ने तो कौन बड़ा गुनाह कर दिया भाई। वो तो तेजस्वी से भी सवाल नहीं कर रही थी, वो तो तेजस्वी को भी जिम्मेवार नहीं ठहरा रही थी। उसने तो कहा कि संजय के कारण हार हुई है। क्यों कहा? इसलिए कि संजय पार्टी को पूरी तरह से अपने कमान हाथ में ले चुके थे ना भाई, सारे फैसले वही लेते होंगे, तभी तो कहा, नहीं तो तेजस्वी को कहती। तो तेजस्वी जी को भी संयम रखना चाहिए था, बहन का अपमान नहीं करना चाहिए था। और मुझे लगता है कि तेजस्वी ही इस समस्या का समाधान निकाल सकता, हम आप नहीं निकाल सकते। अब किसी की बेटी या बहू के बारे में ज़्यादा चर्चा करना ठीक नहीं है, क्योंकि ये बेटी है, और ये बेटी पूरे भारत की बेटियों की प्रतीक है।
क्योंकि भाई ये केवल रोहिणी की बात नहीं है, हर बेटी की बात है, इसलिए पूरे देश भर में रोहिणी के प्रकरण पर चर्चा हो रही है। रोहिणी लालू जी की बेटी है केवल इसलिए थोड़ा चर्चा हो रही है। रोहिणी एक बेटी है जिसने अपने माता पिता के लिए मिसाल पेश किया है किडनी देकर, और उसका अपमान हुआ है तो हर बेटी का अपमान माना जाएगा ना ये, इसलिए देश भर में इसी विषय पर चर्चा हो रही है। सुना आपने, आपकी क्या राय है कमेंट सेक्शन में बताइएगा। धन्यवाद। इस डिबेट को तो अब मंत्रिमंडल के फैसले को लेकर आपकी क्या राय है और आपको क्या लगता है और कौन कौन से चेहरे सामने आएंगे मंत्री के रूप में, अपनी राय कमेंट सेक्शन में बताना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।